सो गाइज ये है अपनी बाइक एंड यहाँ पर एक कील घुस गई है तो जा रहा हूँ मैं पंचर बनवाने। Initially I thought that I would do this myself but it is a very tedious job to do and it would take a lot of time, so that is the reason I'm getting done outside. बट बाहर से कराने में डर इस बात का है कि अगर उन्होंने व्हील निकालने के बाद उसको दोबारा लगाया तो उसका अलाइनमेंट में से बिगड़ जाएगा। बट अगर ऐसा होता है तो आई विल जस्ट रिपेयर इट और आई विल जस्ट रीअलाइन इट और समथिंग लाइक दैट, क्योंकि कराना तो पड़ेगा ही। नया गाड़ी है ना, नया टायर भी है, नया ट्यूब भी है, अभी बचा हुआ है, इसीलिए एकदम टाइट है अभी सब। नहीं कि अभी का टकिया लगा हुआ है अभी। बच गया क्या ट्यूब? हवा कभी नहीं भरा है, जब से गाड़ी खरीदी तब से वैसे ही है। सो गाइज मेरा टायर बच गया। जैसे आपने देखा कि नेल घुसा टायर के अंदर बट इट गॉट इनसाइड स्लाइटली कर्व्ड इन अ कर्व्ड मैनर, सो वो ट्यूब को हिट नहीं किया। एंड ऑल्सो द रीज़न वाई आई थिंक व्हाट हैपेंड इज बिकॉज द टायर वॉज न्यू, तो उसकी इलास्टिसिटी काफ़ी अच्छी थी, तो उसने नेल को घुसाया अंदर, बट जब तक नेल घुसा इट वॉज टर्न्ड एंड वो टेढ़ा घुसा, उसके चक्कर में वो ट्यूब को पंचर नहीं कर पाया। एंड दैट इज़ द रीज़न इतना बड़ा नेल होने के बावजूद आराम से नेल निकल गया विदाउट पंचरिंग द टायर। सो दैट्स अ ग्रेट थिंग बिकॉज दैट सेव्ड अ लॉट ऑफ टाइम, इट सेव्ड अ लॉट ऑफ एफर्ट एंड ऑल्सो इट सेव्ड द अलाइनमेंट एंड ऑल दोज थिंग्स। सो गाइस इन द फ्यूचर वीडियो आई एम गोइंग टू पुट एंटी टायर पंचर लिक्विड इनटू माय बाइक, क्योंकि अब अगले टायर पंचर का वेट नहीं कर सकता एंड अगर टायर पंचर होगा देन इट विल बी अ वेरी big problem, because not a big problem but yeah it is a very big job and tedious job to do. So before that I'll just put anti-tire puncture liquid, so video of that will be coming soon, so stay tuned for that.